यह कहानी एक छोटे से बिल्ले की है जिसकी एक बहुत ही दुखद कहानी है। बिल्ला अपने प्यारे दोस्त से दूर हो गया और अब उसे अकेलापन महसूस होता है। बिल्ला दोस्तों की आवाजें सुनता है और सोचता है कि उसे फिर से अपने प्यारे दोस्त के साथ खेलने का मौका मिलेगा। एक दिन बिल्ला एक सुंदर तितली देखता है और उसे पकड़ने के लिए दौड़ पड़ता है, जिससे उसका मन थोड़ा खुश होता है। बिल्ला सूरज के अस्त होते हुए आकाश को देखता है और उम्मीद करता है कि कोई नया दोस्त उसे मिलेंगे।